हेलो फ्रेंड्स, मैं सरोज आपको वेलकम करता हूं मेरे चैनल के और एक नई ट्यूटोरियल पे। आज हम बात करेंगे डॉल्बी एटमॉस के बारे में। तो कुछ लैपटॉप में, गेमिंग लैपटॉप हो या नॉर्मल लैपटॉप हो, तो उनके अंदर डॉल्बी एटमॉस सपोर्टेड होता है। तो उस लैपटॉप के अंदर जब हम कोई वीडियो प्ले करते हैं या कुछ सॉन्ग प्ले करते हैं, जो डॉल्बी एटमॉस का जो साउंड इफेक्ट है वो अच्छी तरह से नहीं आता, बहुत कम साउंड आता है। तो वो क्यों आता है और इस प्रॉब्लम का आज हम इस वीडियो पे पूरी तरह से सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखो और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले हम क्या करेंगे, हम डॉल्बी एटमॉस को ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद 100% वॉल्यूम में एक सॉन्ग हम प्ले करेंगे। तो उसका जो साउंड इफेक्ट है आप सुनना, और मैं जो सेटिंग बताऊंगा उसको ऑन करने के बाद 100% वॉल्यूम में एक हम सॉन्ग प्ले करेंगे। तो उसका जो साउंड इफेक्ट है वो डॉल्बी एटमॉस की तरह पूरी तरह से हो जाएगा। तो डॉल्बी एटमॉस को ऑन करने के लिए हमको डॉल्बी एक्सेस का जो ऐप है उसको हम ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पर थोड़ी इधर वेट करेंगे। वेट करने के बाद सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर मोर सेटिंग में डिसेबल ऑल स्पीकर एंड हेडफोन इफेक्ट वो ऑन होगा, तो उसको हम ऑफ करेंगे। ऑफ करने के बाद यहाँ पर जो डायनेमिक, जो सबसे ऊपर जो डायनेमिक साउंड इफेक्ट है उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जो डॉल्बी एटमॉस वो ऑन हो गया है, तो ये जो एप्लीकेशन को हम क्लोज कर देंगे। क्लोज करने के बाद 100% वॉल्यूम में, तो देखिए यहाँ पर 100% वॉल्यूम है। 100% वॉल्यूम में है एक सॉन्ग हम प्ले करेंगे। तो 100% वॉल्यूम में और डॉल्बी एटमॉस ऑन होने के बाद जो साउंड इफेक्ट है बहुत कम है। तो मैं जो सेटिंग बताऊंगा उसको ऑन करने के बाद जो साउंड इफेक्ट है वो डॉल्बी एटमॉस की तरह हो जाएगा। तो सेटिंग को ऑन ऑन करने के लिए सेटिंग में जाना पड़ेगा। सेटिंग में जाने के बाद सिस्टम में साउंड साउंड में आना पड़ेगा। साउंड में आने के बाद यहाँ पर जो आउटपुट में जो स्पीकर आपका सिलेक्टेड है उसके ऊपर आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना पड़ेगा। तो ध्यान में रखिएगा, यहाँ पर जो स्पेशल साउंड में डॉल्बी एटमॉस फॉर बिल्ट इन स्पीकर होना चाहिए, और जो मेन सेटिंग है एनहेंस ऑडियो, तो ये बाय डिफॉल्ट ऑफ होगा। तो इसको ऑन करने के बाद जो साउंड होगा 100% वॉल्यूम में आपका डॉल्बी एटमॉस की तरह हो जाएगा। तो हम एक सॉन्ग हम प्ले करेंगे। मैं एक फकीर हूँ, अगर ये हाथ है तो मैं इनकी लकीर हूँ। जिन हाथों ने है मुझे को दबाया, उन हाथों की तो देख बेटा मैं जंजीर हूँ। तो देखिए हमारा जो साउंड इफेक्ट है वो डॉल्बी एटमॉस की तरह हो गया है। तो वो कम आता है। ऑफ होने की वजह से वो जो साउंड इफेक्ट है